पानी मछली है सब क्या? देखिए समुद्र बनाया गया है, खूब तेज चलती है समुद्र के। वहाँ पे देखिए खड़ी है, उसको बेचारे को लग रही होगी कि ये, उसको नहीं लग रहा है आर्टिफिशियल है ना, उसको लग रहा है कि ओरिजिनल। सुस्त नहीं ना, सुस्त नहीं है। हाँ हाथ पकड़ ले बैठिए। वहाँ की सब सुस्त रहती है ना।